हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हैं शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको एक फ़ोन है जो कि बहुत बढ़िया फ़ोन है, अभी लॉन्च होने वाला है और उसका हम करेंगे रिव्यू और इसमें बताऊंगे इसका फ्यूचर और यहाँ से इसका सब चीज़ मैं आपको बताऊंगा Huawei P30 Pro का। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लाइक कीजिएगा, उसके बाद सब्सक्राइब करते मिलेगा उस पर क्लिक करिएगा और उसके बाद बेल आइकन उस पर क्लिक करिएगा और साथ शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं Huawei P30 Pro है और यहाँ पे इसका प्राइस है 77,890 रुपये का। और यहाँ से मैं इसका डिज़ाइन दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो यहाँ से इसका डिज़ाइन यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पे पीछे का डिज़ाइन कुछ इस तरह का है। और यहाँ पे मैं यहाँ से एक और डिज़ाइन दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये आपको यहाँ पर 3 कलर मिलेंगी और ये बहुत ही बढ़िया है। पीछे से यहाँ पर देख सकते हैं 3 कैमरा फ़ोन है इसमें। और यहाँ से मैं इसका डिटेल बता देता हूँ। तो इसका लॉन्च डेट अप्रैल 9 अप्रैल 2019 को रिलीज होगा। ब्रांड Huawei है। मॉडल P30 Pro है। एंड्रॉयड वर्जन 9.05 का है और यहाँ पे 4G है। इसका हाइट है 158 mm का, थिकनेस है 8.4 mm का, वेट है इसका 192 ग्राम का। और यहाँ पे कलर आपको मिलेगा एरोरा और यहाँ पे ब्रीथिंग एटो और ये ब्रीथिंग क्राइस्टल और यहाँ पे वाटरप्रूफ आपको मिलेगा। और यहाँ पे इसका डिस्प्ले 6.47 इंच का और इसका डिस्प्ले कर्व्ड डिस्प्ले है। और यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर इसका रैम मिलेगा। आपको यहाँ पर परफॉर्मेंस आपको चीपेस्ट का मिलेगा हिसी क्लियरन का। और यहाँ पे किरीन का 980 का आपको उसका प्रोसेसर है 2.6 GHz है। और यहाँ पर देख सकते हैं इसका रैम है 8 GB, इंटरनल मेमोरी 128 GB, एक्सपेंडेड अप टू 256 GB है। और इसके कैमरे की बात करें जाए दोस्तों तो इसका कैमरा बहुत ही बढ़िया है। 3 कैमरा है जो कि 40 MP प्लस 20 MP प्लस 8 MP डबल प्राइमरी कैमरा है। और यहाँ पर डिवल करल LED फ्लैश लाइट के साथ आपको मिलेंगे। और इसका फ्रंट कैमरा 32 MP का फ्रंट कैमरा है जो कि एक है। इसका बैटरी बैकअप है 42 mAh का बैटरी बैकअप है, वो भी ली पॉलीमर का। और यहाँ पर बहुत ही वायरलेस चार्जिंग मिलेगा और क्विक चार्जिंग के साथ दोस्तों। यहाँ पर 4G वोल्ट मिलेगा और यहाँ पे 4G सपोर्टर सब चीज़ में आपको मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं Huawei P30 Pro। और यहाँ पे इसका रिलीज डेट एक बार और बता 9 अप्रैल 2019 को 77,890 का प्राइस है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों मोबाइल आपको पसंद आया होगी और वीडियो भी तो कर दीजिए लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और साथ ही प्रेस कर दीजिए बेल आइकन को। थैंक्स फॉर वॉचिंग।